घर से ऑफिस के लिए निकला, बादलों को देखा तो लगा जैसे बारिश हो जाएगी। जल्दी से अपनी साइकिलिंग करते हुए अपने ऑफिस की ओर बढ़ रहा हूँ, पर काले बादल, घने काले बादल की फुहारें गिरने लगी हैं। अब हमें जल्दी अपने ऑफिस पहुँचनी चाहिए। जल्दी करता हूँ। शाम के 4 बजे इतना अंधेरा, बारिश बहुत ज़रूरी थी। वर्षा का आनंद लीजिए और वीडियो देखिए। धन्यवाद दोस्तों।